ये वीडियो आपके लिए है। मेरा हर दिन खूबसूरत बना देता है तुम्हारा साथ, चंद लम्हों की बातें और कुछ पल। बस इतना कहना है मेरी जान, ख्याल रखा करो अपना। अच्छी लगती हो हमें, तुम्हें याद करना भी एक एहसास है। ऐसा लगता है कि जैसे तू हमेशा के लिए हर पल मेरे साथ है। मुझे मिलना है तुमसे इस जहाँ में, जिस जहाँ में बिछड़ने का रवाज ही ना हो।